हाँ, आप शुरू करें। अस्सलाम वालेकुम। तो जो हमारा आइडिया है वो बेसिकली गैस लीकेज डिटेक्शन का सिस्टम है। तो हमने एम्पलीफायर का गैस सेंसर लगाया है, ठीक है ना। उससे हम लोग एक अलार्म को करते हैं कंट्रोल, जो बीप करता है और यूजर को अलर्ट करता है। इसके साथ हमने एक एग्जॉस्ट फैन बनाया, जो भी हमने एक पीसी का फैन लिया है, जिसको हम यूज़ करके और अगर कोई गैस की लीकेज जो है वो एक थ्रेशोल्ड से एक्सीड करते हुए और यूज़र कुछ नहीं करता, तो उसके लिए एक फायर हैजर्ड को प्रिवेंट करने के लिए हम ये एग्जॉस्ट फैन ऑन कर देंगे। इसकी जो पूरी वर्किंग है वो आप अहमद आपको बताएगा। अच्छा, इसके लिए बेसिकली हमने MP5 का एक सेंसर यूज़ किया है जो कि गैस डिटेक्शन करेगा, और उसके बाद उसको पावर अप करने के लिए हमने एक सेल चार्जिंग मॉड्यूल यूज़ किया है, क्योंकि ये भी 5 वोल्ट तक हमें दे सकते हैं और एम्पियर्स भी पूरे देता है। सो दैट्स गुड इनफ फॉर पावरिंग आवर MP5 एंड आवर 555 ऑक्सीलेशन। अच्छा, ये अब एनालॉग रीडिंग कर रहा है, इससे हमारा आर्डिनो ऊनो, ठीक है। इसके लिए हमने आर्डिनो ऊनो की एनालॉग ये की है। उसके बाद जो इसकी आउटपुट आ रही है वो 0 to 255 हमारी 0 to 5 की वोल्टेज के दरमियान आती है सीरियल कम्युनिकेशन के अंदर। हम उसको बाय फार्मूला वोल्टेज के अंदर कन्वर्ट करते हैं, और जो इसकी थ्रेश होल्ड वोल्टेज थी वो आ रही थी 3 पे, क्योंकि अगर हम इसको गैस देते हैं तो 3 वोल्ट से एक्सीड कर देता है, नहीं तो ये 2 पॉइंट समथिंग और 1 पॉइंट समथिंग के ऊपर रहता है। जैसे ही वो एक्सीड होती है तो हमारा इफ़ कंडीशन जो है वो हमारे 555 टाइमर की ऑक्सीलेशन शुरू कर देता है, और हमारा फिर एक काउंटर शुरू होता है जो इसकी फ्रीक्वेंसी को साथ साथ मेजर कर रहा होता है विद इन आर्डिनो। और जैसे ही आर्डिनो एक स्पेसिफिक थ्रेश होल्ड नंबर से, काउंट के नंबर से इंक्रीज़ कर जाती है, फॉर एग्जाम्पल हमने 30 रखा हुआ, तो करेगा क्या कि पहले सिर्फ ये बीप कर रहा था आपको ये बताने के लिए कि फर्स्ट फेज़ चल रहा है, अब साथ फ़ैन होना चाहिएगा, क्योंकि फर्स्ट फेज़ एक टाइम के लिए ऑन हुआ था और उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं हुआ, तो इसके लिए उसने ऑटोमेटिकली खुद एग्जॉस्ट ऑन कर दिया ताकि फर्दर कोई डैमेज ना हो।